हेलो नमस्कार भाई। राम राम भाई। ये i20 गाड़ी एक्सीडेंट हो गई है। इसका ये सामान सारा टूट गया है और ये आई है सेक्टर 62 से, पुलिस चौकी थाने से, और हम इसको अब रिपेयर करने जा रहे हैं भाई। जब रिपेयर हो जाए बताना कैसी भी है, लाइक देना मेरे भाई। मैं नोएडा सेक्टर 52 से बात कर रहा हूँ, कृष्णा ऑटोमोबाइल। नंबर वही है 9582182801। फ़ैन इसका अलग करिए, फ़ैन अलग करिए, फ़ैन भी इसका अलग होया है, बिल्कुल अलग टूटा पड़ा है फ़ैन। ये आगे से बिल्कुल टूट गई है, आगे से कुछ नहीं बच रहा है इसमें। बोनट भी है, बोनट ख़त्म हो गया इसका। बोनट के फ़ोटो खोलें। ये बोनट है, इसका बोनट भी ख़त्म हो गया भाई। इसी बोनट को बनाएंगे। ओके भाई।